कोई भी गार्डन में घूमेगा पर ये गार्डन में ही घूमता है। ये है रोबोरॉक रॉकमो Z1, वर्ल्ड का सबसे एडवांस लॉन मूवर। सिंपल भाषा में मॉडर्न माली है। ये माली है मेरा। हे बाबू, इसमें है 4 पावर्ड व्हील्स, इजिली हैंडल करता है स्लोप्स को 80% तक, एक्टिव स्टीयरिंग प्लस सस्पेंशन, फ्लोटिंग ब्लेड सिस्टम, टेढ़ा मेढ़ा कैसा भी हो सीधा ही काटेगा। एआई मैपिंग ऑटोमेटिकली लॉन का मैप बनाता है, सेफ और रिस्ट्रिक्टेड जोन्स डिटेक्ट करता है। ड्यूल आरजीबी कैमरास मिलते हैं, ऑब्स्टिकल को आइडेंटिफाई करते हैं। 6 ब्लेड्स मिलते हैं, पावरफुल मोटर मिलती है, थिक ग्रास भी एफर्टलेसली कट कर देता है।